गिरने वाली है, ये दुकान गिरने वाली है। ये देखिए पूरा स्ट्रक्चर गया, ये देखिए पूरा स्ट्रक्चर गिर गया, पूरा स्ट्रक्चर गिर गया, पूरा स्ट्रक्चर गिर गया। देखते देखते ये पूरा स्ट्रक्चर गिर गया। जो 2-3 दुकानें भी नजर आ रही थी, लोग माल निकाल रहे थे। ये एक और स्ट्रक्चर गया पीछे, ये देखिए ये बिल्डिंग नहीं है, ये भी गिरने वाली है। ये 2 मंजिला बिल्डिंग भी कभी भी गिरने वाली है। पिछला हिस्सा इसका गिर गया है और ये 2 मंजिला बिल्डिंग कभी भी गिर सकती है।